सर मेहनत इतनी खामोशी से करनी चाहिए कि आप कामयाबी शोर मचा दे। मेहनत इतनी खामोशी से करनी चाहिए कि आपकी कामयाबी शोर मचा दे। तो जो अपनी मेहनत खामोशी के साथ करता है ना, उसकी कामयाबी खुद शोर करती है। देखें, अगर कोई बंदा किसी काम से आपको ताना दे रहा है ना, तो उसको रिस्पॉन्स वैसा ना करें कि वो यार तो मुझे ताना क्यों दे रहा है उस चीज़ का। उसको जिस काम पे वो आपको ताना दे रहा है ना, उस काम को ठीक करें, और इतना ठीक करें, उसको इतना आगे लेके जाएं कि वो जो जो उसकी बात है ना, वो उसी बात पे क्लैपिंग करना स्टार्ट हो जाए कि यार क्या बात है, मैंने एक दिन इस बंदे को ये बात कही थी, तो इसको ये बात खा गई है, वो बात इसको इस लेवल तक ले आई है। तो कोशिश करें इस तरह की जो है ना डेवलपमेंट करें खुद में। ये चीज़ें आप डेवलप करेंगे तो मज़ीद आप आगे बढ़ेंगे।